अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू रमज़ान खान ऑफिशियल। आज का विज़िट था विहाड़ी गोट फार्म, जो कि विहाड़ी शहर में है। शहर से कुछ किलोमीटर पहले है। इसके जो ऑनर हैं वो हैं शाहिद भाई, जो कि बहुत मोहब्बत वाले इंसान हैं। असल में बेसिकली मकसद था इनके पास जाने का, विज़िट करने का, कि जो लोग गोट फार्मिंग करते हैं उस पर लोग काफ़ी तनकीद करते हैं कि ये इतना अच्छा काम नहीं है, इसमें लॉस होता है, नुकसान होता है। तो हमेशा उनको देखें जो कामयाब हैं, ना कि उनको कॉपी करें जो कि नाकाम हैं। नाकाम होने की जो वजह होती है उसकी अपनी गलती होती है, मिसमैनेजमेंट होती है कि वो क्या कर रहा है, कैसे उसकी देखभाल कर रहा है, क्या उसका जो है वो प्रोटोकॉल हैं। उसकी अपनी गलतियों के बावजूद अगर उस काम को फ़लाप किया जाए तो ये मेरे ख्याल में कोई अच्छी बात नहीं है। बेहतर ये होता है कि कोई भी काम हमेशा उससे सीखें जो कर रहा है, उसमें कामयाब है, उससे जो है वो अच्छा अपना रोज़गार चला रहा है। तो उनको देखें कि वो कैसे चला रहा है, वो इसी चीज़ में से जो है अपना निज़ाम चला रहा है, उसमें से रोज़गार हासिल कर रहा है। ये भी गोट फार्मिंग कर रहा है। और कुछ लोग हैं जो गोट फार्मिंग करके नाकाम हो चुके हैं। असल में गलती कहाँ होती हैं, वो गलतियाँ दूर करनी थी, दूसरा कुछ चीज़ें सीखनी थी। सबसे जो अहम चीज़ होती है ना गोट फार्मिंग के अंदर, वो है परचेजिंग, कि अपने जानवर का कैसा ख़रीदना है, किस क्वालिटी का लेना है, किस तरह का होना चाहिए जिससे आपको फ़ायदा हो सके। सबसे जो बड़ी गलती जो कि मैंने भी की कि वो ख़रीदारी में की जाती हैं। असल में हम एक तो थोड़ा लालच कर जाते हैं सस्ती चीज़ का, नंबर एक, जो कि हर आदमी का एक पहला टारगेट होता है कि सस्ती चीज़ मुझे मिल जाए, वो भी अच्छी। पहली बात है कि 100% मैंने काफ़ी रेवड़ भी फिरे हैं, चरवाहों के पास भी गया हूँ, मंडियों में भी गए हैं। अच्छा जानवर जो अच्छा, जिसको कोई बंदा सेल करने को तैयार भी नहीं होता। पहली बात तो ये कि अच्छे जानवर, ठीक है, वो उसकी कोशिश होती है कि हर कोई भी मजबूरी है, इमरजेंसी, तो वो कहीं और से उसको वो टाइम पास करने की कोशिश करेगा, अपना जानवर नहीं सेल करेगा। हाँ, अगर सेल करेगा तो उसके अंदर कई तरह के मसाइल होंगे, ठीक है, कि वो या तो वो ठहर नहीं रहा, या वो कंसीव नहीं कर रहा, या उसके जो बच्चे हैं वो नहीं पलते, या कोई किसी वजह से फिर वो सेल करेगा। हाँ, कोई किसी अच्छे बंदे से कोई एक जानवर आपको मिल सकता है, लेकिन ज़्यादा कोई नहीं सेल। यूट्यूब पे काफ़ी सारी हमने जो है वीडियोज़ भी देखी, लोगों की बातें भी सुनी, लेकिन उनसे जब हमने फैसला किया कि ये जो आदमी है इससे अच्छा है, ठीक है, इसके पास जाना चाहिए। प्रैक्टिकली जाकर देखते हैं कि अल्लाह पाक ने जो है इनको वो कामयाबी दी है, इसके पीछे इसका ग्राउंड है। एक तो हमारी फील्ड भी पोल्ट्री की थी, ठीक है, दूसरा ये भी पहले पोल्ट्री में काम करते, इस वजह से इसकी गपशप ज़्यादा हो रही, तो इसलिए फिर हम चले गए इनके पास। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने जो इनको वो काफ़ी सारा जो है वो इज़्ज़त से नवाजा हुआ है। तो ये कामयाब फार्मर जिसे कहते हैं ना, वो ये कर रहे हैं। इनकी जो दो बातें मुझे बहुत अच्छी लगी, और ये हमेशा कहते होते हैं कि जब भी काम करें कोशिश करें कि दूध वाली अच्छी बकरी हो। अब वो क्यों कहते हैं, उसकी वजह यह है अगर उसके पास अच्छा दूध होगा तो वो आपको भी पाल सकती है, आप अपने बच्चों को भी पाल लेगी। अगर उनके पास अच्छा दूध नहीं है, जितनी अच्छी बकरी हो, जितनी अच्छी महंगी आप ख़रीद लें, अगर उसके पास अच्छा दूध नहीं है तो वो आपका फार्म नाकाम है, क्योंकि ना उसको बच्चे पाल सकेगी, बच्चे ही आपका सासा होते हैं। अगर आपके बच्चे नहीं तैयार हो सके तो समझ लें कि आपका फार्म फलाप है। आप बकरी को 5 माह रख के खिलाते हैं, उसके बाद उसको जो है वो आपको रोज़ी अपना जो देने का टाइम होता है वो दूध ही ना दे, ना आपके बच्चे तैयार हों, तो वो कैसे आप उसको मैनेज करके चलेंगे फार्म में कामयाब पे। दूसरा, कभी भी लालच में आकर सस्ती बकरी के चक्कर में जो है वो अच्छी बकरी दे के सस्ती ना ख़रीदें। मैंने भी ली है लेकिन उसका नुकसान है, वो इंशाल्लाह कल की वीडियो में डिटेल से बताएंगे। बकरी फार्मिंग के अंदर जब भी आपने काम करना है तो कोशिश करनी है मैनेजमेंट अच्छी हो, फीड अच्छी हो, ब्रीड अच्छी हो, ठीक है। उसके बाद आपका जो सबसे अहम है कि आपका जो मेल है, ब्रीडर है जिसे कहते हैं, वो 100% क्वालिटी A+ में होना चाहिए। अगर आपने अच्छा काम करना है तो बकरी नॉर्मल होगी, चल जाएगी। ब्रीडर अच्छा होगा तब आपका रिज़ल्ट आगे जाने वाली ब्रीड है वो आपकी जो है वो A+ क्वालिटी में जा सकती है, तब आप अच्छे रेट पर उसको सेल भी कर सकते हैं, उसकी अच्छी ग्रोथ ले सकते हैं। खा वो ईद के लिए सेल करें, जिस मकसद के लिए भी तैयार करें। तो ये वज़र माशाल्लाह बहुत अच्छा रहा है। ये इनके ब्रीडर हैं शाहिद भाई के, माशाल्लाह बहुत आउट क्लास। अल्लाह पाक इनको सलामत रखे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक